ये मेरे पास हीरो होंडा ओल्ड मॉडल बाइक स्प्लेंडर प्लस। और जैसा कि बाइक का यहाँ पे देखिए मैग्नेट कवर को ओपन कर रखे हैं। बाइक जैसे स्टार्ट कर रहे हैं एक चरचर चरचर का नॉइज आते रहता है। तो सबसे फर्स्ट हम चलिए बाइक को यहाँ पे स्टार्ट कर देते हैं। देखिए बाइक का मैग्नेट यहाँ पे मूव कर रहा है। देखिए देख लीजिए चरचर का जो साउंड आ रहा है ना वो कहीं ना कहीं हमारे बाइक का मैग्नेट से साउंड आ रहा है। थ्रोटल देते हैं तो साउंड रिमूव हो रहा है और नॉर्मल में साउंड आते रहते हैं। तो चलिए फटाफट से हम बाइक से मैग्नेट को खोल के निकालते हैं बाहर और देखते हैं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हो गया है। तो लग रहा है इसके मैग्नेट के अंदर में एक चुंबक लगा रहता है। कई बार ओल्ड मॉडल स्प्लेंडर है या फिर पैशन है, इन सब में मैग्नेट का चुंबक है ना वो खुल जाता है। और देखिए मैग्नेट हमारा खुल के आ गया भाई बाहर। जैसे टूल टाइट के तो आसानी से मैग्नेट खुल के निकल गया बाहर। और देखिए यही वो चुंबक है। देखिए चुंबक प्रॉपर इसका उखड़ चुका है। कुछ चुंबक को यहाँ पर चिपकाया गया ऑलरेडी पहले से, एक चुंबक इसके अंदर सुखड़ गया है। देखिए ये वाला, ये चुंबक यहाँ से उखड़ गया है और ये चुंबक ना यहाँ से टूट टूट के बाहर भी निकल रहा है। अगर ये रिप्लेस करने लायक है तो इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं, बट ये रिपेयरिंग होने लायक है तो इसको रिपेयरिंग करना है। तो अभी फिलहाल इस मैग्नेट को, चुंबक को तो हम मैग्नेट रिप्लेस नहीं करेंगे, इसको रिपेयरिंग करेंगे। तो रिपेयरिंग करने के लिए फुल डिटेल में फुल वीडियो हम कवर करेंगे। तो आप लोग एंड तक बने रहिए। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए यही वो चुंबक उखड़ के देखिए ढीला पड़ रहा है, हाथ से आगे पीछे हो रहा है। यही जैसे स्लो रहता है तो यहाँ पे टच करने लगता है, जिससे खरखर का नॉइज आने लगता है। अगर थ्रोटल देते हैं फिर मैग्नेट जो स्पीड में घूमता है तो फिर क्या होता है, ये साउंड रिमूव हो जाता है क्योंकि अपने जगह पे चला जाता है। चलिए ये चुंबक यहाँ आ गया, ये आ गया चुंबक। इसको अगर हम निकाल भी देंगे ना यहाँ से तो बाइक स्टार्ट ही नहीं होगा, क्योंकि इस पोजीशन में जैसे ही जाएगा इसका करंट जो है छोड़ देगा। जैसे ही करंट छूटेगा तो भाई बाइक बंद हो जाएगा, स्टार्ट नहीं होगा। बाकी चुंबक यहाँ पे जाम किया हुआ है, लेकिन एक ही चुंबक उखड़ने की वजह से इतना मसला आ गया बाइक के अंदर। जाम करने के लिए यहाँ पे हम एरोलाइट बॉन्ड सेट सोल्यूशन यहाँ पे यूज करेंगे। बॉन्ड सेट है और इसका टाइमिंग है मात्र 5 मिनट, यानी कि 5 मिनट में बॉन्ड सेट सोल्यूशन जो है ना सूख के ऑटोमेटिक टाइट कर देता है। सबसे फर्स्ट में आपको करना क्या है, थोड़ा थोड़ा क्या करेंगे, इसको हम दोनों को आहिस्ते आहिस्ते मिक्स कर देंगे। देखिए दोनों बॉन्ड सेट सोल्यूशन को यहाँ पे डालना है। दोनों को यहाँ पे हम इसके ऊपर डाल दिए थोड़ा थोड़ा। अब इसको अच्छा से मिक्स कर लेना है। देखिए परफेक्ट मिक्स हो गया। ये मिक्स होने के तुरंत बाद को इसका प्रक्रिया है वो स्टार्ट कर देना है। इसके ऊपर सबसे पहले थोड़ा थोड़ा लेप करना है इस तरह से, ताकि प्रॉपर चिपक जाए। इसका जो कवर है ना लोहा वाला चादर आज बाहर निकल गया। अब यहाँ पे क्या करना है, मैग्नेट के अंदर जिस जगह से उखड़ के बाहर निकल गया उस जगह इसको जाम कर देना, फिक्स करना है। परफेक्ट ये जाम कर दिए। अब उसके जाम करने के तुरंत बाद आपको करना है कुछ नहीं, फिर से आपको इसी आवर में रखना है। और ये जो हमारा वेस्ट जो बचा हुआ है इसके लेकर इसके जैन में यहाँ पे रख देना है, ताकि परफेक्ट ये जाम हो जाए। फेविक्विक से जाम नहीं होगा, नॉर्मल आपको बॉन्ड सेट सोल्यूशन से जाम करना है। और ये बॉन्ड सेट सोल्यूशन डालते टाइम ये भी ध्यान रखना है कि एक्स्ट्रा पार्ट पे कहीं पे गिरना नहीं चाहिए, नहीं तो एक्स्ट्रा पार्ट पे चला जाएगा। फिर ये चुंबक का हाइट जो है ना बढ़ जाएगा। जैसे मैग्नेट का हाइट बढ़ेगा फिर क्या होगा, कॉइल से टच करने लगेगा। इसके ऊपर अब हमें डाल दिए। अब इसको क्या करना है, मैग्नेट को 5-10 मिनट के लिए इसको धूप में छोड़ देना है, ताकि प्रॉपर सूख के टेंट हो जाए। वैसे तो इसका बॉन्ड सेट का टाइमिंग है 5 मिनट, लेकिन हम इसको कुछ देर के लिए धूप में रख देंगे ना तो प्रॉपर सूख जाएगा, जिससे बाद में कोई भी मसला नहीं होगा, कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। तो गाइस देखिए यहाँ पे मैग्नेट इसका जो है ना प्रॉपर यहाँ पे चिपक चुका है। मैग्नेट का जो चुंबक जो है बाहर निकल गया था ना ऊपर वाला, इसको हमने प्रॉपर रेजी बॉन्ड वाले जो अमसिल बॉन्ड का सोल्यूशन आता है ये यहाँ पर डाल के उसको प्रॉपर जाम कर दिए। अब देखिए बिल्कुल भी ये ढीला नहीं है। अब चलिए फटाफट से बाइक में जाते हैं, मैग्नेट को हम सेटिंग करते हैं। चलिए फटाफट से मैग्नेट टाइट करते हैं, उसके जस्ट बाद हम बाइक को स्टार्ट करेंगे। बाइक हमारा नॉर्मल स्पीड में है, बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। पहले क्या था कि जैसे थ्रोटल छोड़ते थे तो चर का साउंड आ रहा था। देखिए यहाँ पे अब देख लिए बाइक से जो चर का साउंड था वो नॉर्मल हमारे बाइक में मैग्नेट के अंदर से आ रहा था। चलिए इसको बंद कर देते हैं। थ्रोटल देते थे तो साउंड बंद हो रहा था नॉर्मल स्पीड में, नॉर्मल आइडलिंग में। जब हम बाइक को
नॉर्मल आरपीएम पे छोड़ देते थे बिना थ्रोटल का स्टार्ट करके, तो चर का काफी नॉइज आ रहा था और साउंड भी सुनने में खराब लग रहा था, जैसे लग रहा था इंजन के अंदर कोई चीज टूट रहा है। सिर्फ और सिर्फ इस बाइक में क्या था कि बाइक में जो मैग्नेट के अंदर जो ऊपर चुंबक के ऊपर जो प्लेट लगा था वो टूट चुका था। इसको नॉर्मल हमने जाम कर दिया चपका करके और जाम हो गया। मैग्नेट वैग्नेट रिप्लेस करने का कोई भी झंझट नहीं आया और पैसा भी कस्टमर का बच गया। इसी तरह से और भी ढेर सारे नॉलेजेबल कंटेंट के लिए चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। कभी आप लोगों के साथ भी ऐसा प्रॉब्लम आया है बाइक में तो एक बार हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइएगा।